अफाल कृष्ट फाल का मतलब होता है नांगर हल जो भगवान श्री कृष्ण के बंधु हैं बलराम उनके हाथ में जो है उसे हल कहा जाता है जल आप मराठी नांगर मन तो प्लो जमीन को खोद कर जमीन का मृद्रीकरण करके कर आपने बीज बोया और आपने औषधियों का निर्माण किया उनका कल्टीवेशन किया उनका संगोपन किया फिर उनका हार्वेस्टिंग किया <laughs> तो ये आर्टिफिशियल है ये मैन्युअल है ये नैसर्गिक नहीं है यद्यपि ऑर्गेनिक है क्योंकि वो स्वयं भू नहीं है तो कहते कि अफाल कृष्टे यानी आपने किया हुआ कृतक औषध नहीं चाहिए मनुष्य निर्मित औषध नहीं चाहिए अपने आप आया हुआ औषध चाहिए निसर्ग से जो निर्माण हुआ है अभी नहीं होगा क्योंकि अभी इसकी स्के हो जाएगी हमने निसर्गो को इतना इतना मराठी कलापन और मान तो निसर्ग से इतना छीना है कि अभी स्वयं निसर्ग हमें कुछ दे ऐसी स्थिति रही नहीं जहां बैठकर मैं बात कर रहा हूं नासिक से इस नासिक को दंडकारण्य कहा जाता था नासिक यह ऐसी भूमि है दक्षिणापथ में कि जहां पर मनुष्य का पद पहली बार यहां पर अंकित हुआ इस भूमि में इस नासिक नाम की भूमि में इस जनस्थान में इस महाराष्ट्र में इस दंडकारण्य में, में पहला मनुष्य का कदम जो आया है वो भगवान राम लक्ष्मण जी और सीता माता का आया है तो उस समय उसको दंडकारण्य कहा करते थे दंडकारण्य का अर्थ होता है वनस्पति या स्ट्रेट इरेक्ट 90 डिग्री में ही बढ़ पाती थी क्योंकि आसपास इतने वृक्ष थे कि टेढ़ा मेढ़ा बढ़ने के लिए जगह ही नहीं तो आप सोचिए कि जिस भूमि से मैं बात कर रहा हूँ वो एक जमाने में ऐसी थी कि एक वृक्ष को टेढ़ा मेढा बढ़ने के लिए जगह नहीं इतने आसपास वृक्ष थे और दंडक क्यों क्योंकि अगर आपको सूरज चाहिए प्रकाश चाहिए तो आपको ऊंचा बहुत ऊंचा दंड की तरह स्ट्रेट और ऊंचा ग्रो करना पड़ेगा वर्धन होना पड़ेगा तब आपको अतप और वात इनका सद्भाव प्राप्त हो तो ऐसी दंडकारण में जैसी स्थिति यहां पर है और आज ऐसी स्थिति है कि मीनों तक वृक्ष नहीं दिखाई देता है कितना हमने तोड़ के रखा है कुछ कुछ सालों में कुछ सदियों में अभी क्या करना पड़ेगा फिर तो अभी तो फाल पृष्ठ ही करना पड़ेगा अफाल पृष्ठ नहीं आएगा तो आज हम शास्त्र से दो कदम नीचे हैं हम आदर्श में नहीं है हम व्यवहार में है हम शास्त्र में नहीं है हम एडजस्टमेंट में है हम प्रथम में नहीं है हम द्वितीय में तृतीय में है लोहा नाम मारणम श्रेष्ठम सर्वेशा रसभस्म न हम रसभस्म नहीं बना पाते हैं तो हम रस सिंदूर से काम चलाते हैं और हमें रस सिंदूर से काम चलाना नहीं आता है क्योंकि अफोर्ड नहीं कर सकते इसलिए मध्यम मूली भी हम मूल्यों से यानी वनस्पतियों से मारण करने का प्रयास करते हैं लेकिन उतनी वनस्पतियां भी उपलब्ध नहीं है कि वनस्पतियों से मारण करते करते कितना समय लगेगा जितने पुट लगेंगे भस्म की परीक्षा के सारे लक्षण आने तक उतना समय और उतनी वनस्पतियां अफोर्ड करने की क्षमता नहीं इसलिए कनिष्ठम गंधता दीदी हम गंधक मनशिला हड़ताल टंकन इनसे मारण कर रहे और वो भी हमें प्राप्त नहीं है आजकल इसलिए अरिलोहे ने लोह से मारणम दुर्गुण प्रदम हम अरिलोह से मारण कर रहे हैं देखिये अध्यक्ष है। अगर तेरे भी क्षति के रसशास्त्र की ये स्थिति है कि हम रस बना ही नहीं पाए कभी तो द क्लास वन द प्रीमियम वन द ए वन बेस्ट द श्रेष्ठ ये हुआ ही नहीं कभी इसलिए शुरुआत ही हुई मोदी भी ही मध्यम प्राहु एडजस्टमेंट से ही शुरुआत हुई बी क्लास से ही शुरुआत हुई दुईम हुई और कहाँ पर आके पहुंचे अभी या तो गंधका दीदी हड़ताल गंधक मनशिला सल्फेट खिला रहे हम लोगों को या हरि लोहे न लोह से मारणम दुर्गुण प्रदम दुर्गुण जिनसे बन सकता है ऐसी विधियों से हम भस्म बना रहे हैं देखिए ये स्वयं की की है, कन्फेशन है, वैसी स्थिति हम वनस्पतियों में भी देख रहे हैं कि जो अफाल बिना कल्टीवेशन, बिना प्लोइंग सोइंग प्लानिंग वनस्पतियां उपलब्ध थी लेकिन हमने इतना छीना और नया निर्माण होने की कोई व्यवस्था ही नहीं रखी टोटल इकोलॉजी डिस्टर्ब इस कारण से आज क्या करना पड़ता है आज हमें कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करना पड़ता है मेडिसिन का और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के समय उसको ये आश्वासन देना पड़ता है कि चाहे जो मार्केट की स्थिति हो मैं ते, तेरा बनाया हुआ जो औषध है वो पूरा का पूरा इस कॉस्ट में लेने के लिए आज तैयार हो सो दिस इज एन एग्रीमेंट एंड इट इज फाल पृष्ठ फाल पृष्ठ का मतलब क्या है वो कल्टिवेट होता है प्लोइंग होता है सोइंग होता है तो ऐसी स्थिति में अफाल पृष्ठे ये जो शास्त्र की अपेक्षा है वो पूरी नहीं होती है तो अफाल पृष्ठे अर्थात नैसर्गिक अधिवास में औषधियों का संवर्धन करना यह हमारा काम है